हेलो दोस्तों, माय नेम इज़ मनु कुमार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 200 वाट एम्पलीफायर की साउंड टेस्टिंग करके दिखाने वाला हूं, जो कि हमने खुद से ही बनाया है। और दोस्तों, इस एम्पलीफायर के साथ में हम कौन से स्पीकर यूज़ करेंगे, कितने वाट के स्पीकर यूज़ करेंगे, वो सब इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो दोस्तों, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये है वो कैबिनेट जिसके हम साउंड टेस्टिंग करने वाले हैं। तो इसके हम पहले पेज खोल लेते हैं। जितने भी जाली में हमारे पेज लगे हुए हैं, सभी पेजों को हम खोल लेंगे। खोलने के बाद में आपको स्पीकर दिखाएंगे कितने वाट के इसमें स्पीकर लगे हुए हैं। ठीक है ना। तो फटाफट से जितने भी इसमें पेज हैं वो खोल लेते हैं। उसके बाद आपको इसकी साउंड टेस्टिंग करके दिखाएंगे। और दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहना, ठीक है ना। तो ये पेज हमने जितने भी हैं सभी आपको खोल लेने हैं। तो दोस्तों, ये हमने इसकी जाली खोल ली है, ये देख सकते हो आप। तो अभी आपको बताता हूँ, ये जो आप स्पीकर देख रहे हो, ये नीचे 200 वाट का स्पीकर है हमारा। ये भी 200 वाट का है, ये भी 200 वाट का है, ठीक है। और जो हमारे ऊपर की तरफ स्पीकर है, ये 100 वाट का है और ये भी 100 वाट का है, ठीक है। ये एक एक हमने ट्विटर लगा हुआ है। दोस्तों, ये हमारी 600 वाट की टोटल कैबिनेट है, मतलब 300 एक साइड और 300 एक साइड। तो अभी आप, ये हमारा एम्पलीफायर है जिसके साथ हम इसकी आपको साउंड टेस्टिंग करके दिखाने वाले हैं। तो आगे से पहले आपको दिखा देता हूँ, ये हमारा मास्टर वॉल्यूम है, ये बेस है, और ये टेबल, ये ब्लूटूथ पैनल, और यहाँ पर हमारा ऑन ऑफ स्विच है। तो अभी मैं आपको इसे खोलकर भी दिखाता हूँ इसमें क्या क्या हमने लगाया हुआ है। तो दोस्तों देखिए, ये हमने इसके अंदर आप देख सकते हो, ये 3030 का हमारा ट्रांसफार्मर है 6 एम्पियर का। और ये हमारा बेस टेबल का बोर्ड है, ठीक है। और ये हमने एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाया हुआ है 12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर से, ठीक है ना। ये हमने ब्रिज रेक्टिफायर इसलिए बनाया है दोस्तों, ताकि ये हमारा जो आप फैन देख रहे हो, ये फैन आराम से चल जाए। और ये जो ब्लूटूथ पैनल में जो 5 वोल्ट गई हुई है, ये हमारी जो बेस टेबल का बोर्ड है इससे ही गई हुई है। तो हमारा जो बेस टेबल का बोर्ड है और ये जो फ़ैन है, ये इस छोटे ट्रांसफार्मर से वर्क कर रहे हैं। और जो बड़ा ट्रांसफार्मर है हमारा, इससे हमारा ये बोर्ड काम करता है, ठीक है। आप देख लीजिए, इस तरह से दोस्तों हमने इसके कनेक्शन किए हुए हैं सब, ठीक है ना। ये बेस टेबल का बोर्ड है हमारा। तो अभी आपको दिखाते हैं इसकी साउंड टेस्टिंग।
तो दोस्तों इसकी साउंड टेस्टिंग मैंने आपको दिखा दी है। अब स्पीकर के बारे में भी बता देता हूँ मैं आपको। तो ये जो आप नीचे की तरफ स्पीकर देख रहे हो दोस्तों, हमारे दोनों 200-200 वाट के हैं। ये जो ऊपर के स्पीकर हैं दोनों, ये हैं हमारे 100-100 वाट के। और ये जो हमारे स्पीकर इसमें लगे हुए हैं, जो हमने ऊपर की तरफ लगाए हुए हैं, वो हैं दोस्तों हमारे बूफर के स्पीकर। और जो नीचे की तरफ जो है वो बिना बूफर के स्पीकर हैं। तो आप देख सकते हो ये हमारा बूफर है, ठीक है ना। ये बूफर वाला स्पीकर है ऊपर की तरफ, जो कि 100 वाट का है। और ऐसे ही हमने एक स्पीकर ये लगाया हुआ है, ये भी बूफर का है, ठीक है ना। और जो हमारे नीचे की तरफ जो स्पीकर हैं वो दोस्तों देख सकते हो, वो विदाउट वूफर हैं, ठीक है ना। जो नॉर्मल स्पीकर होते हैं हमारे वो ही हैं दोनों। तो ये 200-200 वाट के हैं दोनों। तो 300 एक साइड और 300 एक साइड है। ये दोनों जो हमारे होल हैं जिससे हमारे ये एयर बाहर आ जाए, ये हमने छोटे छोटे दो ट्विटर लगाए हुए हैं, देख सकते हो। तो दोस्तों अभी देखिए आपने इसकी इंडोर आउट टेस्टिंग, अब देखिए आउटडोर।